बिल्ली और कुत्ते के बारे में जानते हैं? बिल्ली कुत्ते के बारे में जानते हैं आप? जानते हैं? बिल्ली किस किस के घर में है? बिल्ली किस किस के घर में है? बिल्ली है आपके पास? आप तो ब्रेड टू जैसे खुद दो। आगे देखो, नहीं है, कुत्ता है, कुत्ता है, वेरी गुड। तो बिल्ली और कुत्ते के बारे में क्या क्या जानते हैं आप? बिल्ली क्या करती है? कुत्ता क्या करता है? कविता पढ़ेंगे तो मैं आपको क्या बताऊंगी? हम पढ़ेंगे कुत्ते के बारे में कविता। मेरे को बोलो क्या हुआ आपको? क्या हुआ? क्या हुआ? जब करती है चल ले जाओ आप इसको, हाथ पकड़ के ले जाओ। कॉफी रखें, कॉफी रखें, जाओ, शाबाश। बैठ यहाँ में। क्या दिया? लिखने को? चल दूंगी मैं आपको लिखने के लिए, ठीक है? ये लो। कुत्ता कैसा करता है? भौं भौं करता है। आपके पास है कुत्ते? कुत्ते को खाना देते हो आप? देते हो? कल क्या बताया था? कुत्ता कैसा होता है? आपके पास भी नहीं है? फिर कैसे पता बोलो कुत्ते, बोलो बोलो भौं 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 करता कुत्ता। क्या करता कुत्ता? भौं भौं करता आता कुत्ता। क्या करता कुत्ता? और क्या करता है कुत्ता? अपनी दुम, दुम क्या होता है? दुम क्या होता है? दुम दुम होता है पूंछ। अपनी पूंछ, अपनी पूंछ, अपनी पूंछ क्या करता? हिलाता। पूंछ हिलाता है? कैसे हिलाता है? किसको पता पूंछ कैसे हिलाता हूँ? अपनी पूंछ, हाँ वेरी गुड। कैसे हिलाता है? अपनी पूंछ हिलाता कुत्ता। आगे भूख लगे तो भूख लगे तो गुर्राता कुत्ता। भूख लगने पर क्या होता? जब आपको भूख आती है आप क्या करते? खाना खाते। जब खाना नहीं मिलता तब क्या करते? जब आपको भूख आती है आप क्या करते हैं? रोटी खाते ना। जब रोटी नहीं मिले तब क्या करते? क्या करते? तब भूखे रहते। आप रो के नहीं बोलते मम्मा रोटी चाहिए, रोटी चाहिए? नहीं बोलते? नहीं मैं बनाती हूँ। आपको भूख ही नहीं आती? अच्छा। अब बिल्ली, बिल्ली क्या करती है? बिल्ली क्या करती है? म्याऊं म्याऊं करती है। और क्या करती है? डांडा डोला करती है, शाबाश। और क्या करती है? दूध खाती है, दूध खाती है, लस्सी पीती है। और बिल्ली से डरता कौन है? बिल्ली से कौन डरता है? बिल्ली से डरते हैं चूहे। आप तो डरते होंगे। अच्छा, देवलोग में जाते हैं? सुसु आई? चलो ठीक है, जाओ सब बुआरी सुसु जाओ। बिल्ली करती, बिल्ली क्या करती?